વિડિયો લાઈક કરો શેર કરો અને બેલ નોટિફિકેશન આઈકોન ઓન કરો જેથી આગળના દરેક નવા વિડીયોની નોટિફિકેશન તમારા મોબાઈલની સ્ક્રીન પર મળી શકે તો ચાલો વિદ્યાર્થી મિત્રો શરૂ કરીએ પાઠ વફાદારી તેમાં પેલો પ્રશ્ન તેનો અવિભાગ નિમ્નલિખિત પ્રશ્નો કે સહી વિકલ્પ ચૂન કરોક્સમાં કા નિશાન ખીચીએ પેલો શેઠને પૈસે કે બદલે કુછ ગીર કયો કહા તો જવાબ માં આવશે સેઠકો લાખા પર વિશ્વાસ નહી બીજામાં સાચું વાક્ય છે ઓર ફી હોયથી પાંચમા ત્રીજામાં સાચું વાક્ય આપણી ગલતી પર પછતાવા હો બ વિભાગ નિમ્નલિખિત વાક્ય કોણ કિસે કહેતા હૈ લિયે मैंने व्यापार में सब कुछ खो दिया है यह वाक्य लाखा सेठ से कहता है बीजू वाक्य यह वाक्य सेठ लाखा से कह रहे है त्रिजु यह वाक्य सेठ कुत्ते से कह रहा है चौथु वाक्य यह वाक्य लाखा अपने आप से कह रहा है प्रश्न एक कवि कविभाग घटनाओं के सही क्रम कोष्ठक में लिखिए क्रम पहलु वाक्य एक बंजारा था बीजू उसके पास एक वफादार कुत्ता था ત્રીજું બંજારા વ્યાપાર મેં માર ખા ગયા ચોથું બંજારે ને કુતે કે પાસ ગીરવે રખ દિયા ત્યાર પછી પાંચમું વાક્ય આ છઠ્ઠું સાતમું અને આઠમું વાક્ય આવશે આ પ્રમાણે ઘટનાક્રમ પ્રમાણે વાક્ય આવશે પ્રશ્ન નંબર બે નિમ્ન પરિચ્છેદ પટકર નીચે દે ગઈ પ્રશ્નો કે સહી વિકલ્પ ચુનકર બોક્સમાં સહી કા નિશાન કીચી આ ફકરો તમારે વાંચી લેવાનો છે તેમના આધારે નીચેના પ્રશ્નોના જવાબ આપણે ફકરામાંથી શોધીને આપવાના છે પેલું મનુષ્ય કે વિશેષતા ઉસકે ચરિત્ર મે હે તો શું આવશે પહેલાના જવાબમાં ચરિત્ર મે ત્યાર પછી બીજામાં આવશે વિનય ઓર ઉદારતા ત્રીજામાં વહ બુરે કર્મ કરતા હતા ચોથું અનાદર કરને યોગ્ય પૂજનીય પાંચમામાં વચન વિનય છઠ્ઠામાં સાચી જોડ છે અધિક તો તેનો વિરોધી શબ્દ કમ સાતમા નમ્રતા આઠમા લોભ લોપ અવગુણ ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર ત્રણ નિમ્નલિખિત મુદ્દો કે આધાર પર કહાની લખ્યા અહીં જે મુદ્દાઓ આપેલા છે તેમના આધારે આપણે કહાની એટલે એક વાર્તા બનાવવાની છે તો ચાલો જોઈએ किसी गांव में एक औरत को एक लड़का हुआ था संयोग से उसे नेवले का एक बच्चा भी मिला और वह उसे भी पालने लगी नेवला उस बच्चे के साथ ही खेलता था लेकिन वह महिला हमेशा इस बात को लेकर आशंकित रहती थी, थी कि नेवला उसके बच्चे को कोई नुकसान ना पहुंचा दे वह अपने बच्चे को कभी अकेला नहीं छोड़ती थी लेकिन एक दिन किसी काम से उसे कहीं जाना पड़ा और बच्चा घर में अकेला रह गया जब वह महिला बाहर थी तब नेवला उस बच्चे के पास ही बैठा रहा अचानक एक काला नाग उस बच्चे के नजदीक आया बच्चे को बचाने के लिए नेवले ने नाग से लड़ाई शुरू कर दी काफी देर लड़के काफी देर लड़ने के बाद नेवले ने उस नाग को मार दिया जब वह औरत वापस आई तो उसने नेवले के मुंह को खून से सना देखा यह देखकर उसे तो जैसा पाला मार गया और उसने सोचा कि नेवले ने उसके बच्चे को मार दिया बिजली की तेजी से उसने एक पत्थर उठाया और नेवले को मार दिया उसके बाद जब वह अपने घर के अंदर गई तो उसे अपनी गलती का एहसास हुआ उसे अपने किए पर पछतावा हो रहा था लेकिन अब तक बहुत देर हो चुकी थी तो आ वार्ता है तेना पर आपने सीख मे इस कहानी से हमें ये शिक्षा मिलती है कि किसी परिस्थिति में तुरंत प्रतिक्रिया करने की बजाय हमें धीरज से काम लेकर उसके कारण और परिणाम का पता लगाना चाहिए त्यार पछी प्रश्न चार नो अविभाग प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहला प्रश्न रात के समय कुत्ता पड़ाव की रखवाली कैसे करता था जवाब कुत्ता बहुत वफादार था रात को वह सावधान रहकर पड़ाव की रखवाली करता था अगर चोर लुटारे पड़ाव की तरह आते दिखाई देते तो भौक भौक कर उन्हें दूर भगा देता था। लाखा सेठ के पास क्यों गिड़ लगा लाखा को पैसे की सख्त जरूरत थी इसलिए लाखा सेठ के सामने गिड़ गिड़ाने लगा त्रीजो प्रश्न सेठ ने बंजारे के साथ कौन सी शर्त रखी जवाब बंजारा सेठ के पास उधार रुपये लेने के लिए आया था परंतु रुपए के बदले में गिरवे रखने के लिए उसके पास कुछ भी नहीं था तब सेठ ने बंजारे से कहा कि तुम अपना कुत्ता ही जमानत के रूप में रख दो जब तुम सारे पैसे लौटा दोगे तब कुत्ता तुम्हें वापस लौटा दूंगा इस प्रकार सेठ ने बंजारे के आगे रकम के बदले में कुत्ते को गिरवे रखने की शर्त रखी चौथो प्रश्न सेठ ने कुत्ते को क्यों मुक्त कर दिया जवाब सेठ के यहाँ चोरों ने डाका डाला था कुत्ते ने चोरों का पीछा किया और किया चोरों ने दूर जंगल में जाकर सारा माल जमीन में गाड़ दिया फिर वे कुत्ता सेठ जी को जंगल में ले गया और भौंक-भौंक कर वह जगह बताने लगा जहाँ चोरों ने सामान गाड़ा था थोड़ा खुदने पर ही चुराया गया सारा सामान मिल गया इसीलिए सेठ ने कुत्ते को मुक्त कर दिया पांचवा प्रश्न बंजारा क्यों पछताया जवाब लाखा ने कुत्ते को बेवफा समझकर उस पर लाठी से प्रहार किया था उससे कुत्ता मर गया। बाद में लाखा ने कुत्ते के गले में बंधी हुई चिट्ठी पढ़ी उसमें सेठ ने लिखा था कि तुम्हारे कुत्ते ने मुझे सूद समेत रुपये लौटा दिए हैं। कुत्ते की वफादारी से खुश होकर मैंने उसे मुक्त कर दिया है चिट्ठी पढ़कर लाखा हक्का हाँ बक्का रह गया उसे अपने किए पर बहुत पछतावा हुआ छठो प्रश्न बंजारे ने समाधि क्यों बनाई बंजारे ने अपनी गलती का प्रायश्चित करने के लिए समाधि बनवाई त्यार पे प्रश्न नंबर चार नो बिभाग प्रश्नों के उत्तर लिखिए पहलो प्रश्न सच्ची श्रद्धांजलि देने के लिए समाधि के अलावा और क्या क्या कर सकते हैं जवाब सच्ची श्रद्धांजलि देने के लिए समाधि के अलावा हम अनाथ आश्रम और वृद्ध आश्रम बच्चों और बुढ़ों को भोजन खिला सकते हैं गौशाला में गायों के लिए चारे का आयोजन कर सकते हैं। गरीब बच्चों के लिए पाठशाला का खर्च जैसे कि फीस और पुस्तकें दे सकते हैं जो सैनिक शहीद हुए हैं उसकी मदद कर सकते हैं बीचों प्रश्न आप इस कहानी को और कौन कौन से शीर्षक देना चाहेंगे मैं इस कहानी को निम्नलिखित शीर्षक देना चाहूंगा जल्दबाजी का नतीजा परिणाम अब ये हो क्या जब चिड़िया चुग गई खेत त्रीजू शीर्षक एक कुत्ते का समाधि मंदिर शीर्षक लाखा बंजारा और उसका कुत्ता त्रिजो प्रश्न कुत्ते को वफादार प्राणी क्यों कहा गया है तो आप प्रश्न छे તેમનો જવાબ મેં અહીં લખ્યો છે જે તમારે આ પ્રમાણે લખવો. ચોથો પ્રશ્ન বিনা સોચે સમજે કામ કરને સે ક્યા હની હોતી હૈ? বিনা સોચે સમજે કામ કરને સે હમારા કામ બિગડ સકતા હૈ. હમ લોકો કે હસી કે પાત્રા બન જાતે હૈ. હમારે મન મે શાંતિ નહીં રહેતી. હમે પશિયાતાપ હોતા હૈ. પાંચમો પ્રશ્ન বিনা ગલતી કે ડાટ પડે તો આપકો કેસા لگےગા? बिना गलती के डांट पड़े तो मुझे बहुत बुरा लगेगा और बहुत दुख भी होगा छठो प्रश्न इस कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है इस कहानी से हमें सीख मिलती है कि हमें कुछ भी बिना सोचे समझे नहीं करना चाहिए इससे हमें काफी हानि हो सकती है जिससे हमें बाद में पछतावा भी हो सकता है त्यार प्रश्न नंबर पांच તેનો અવિભાગ છે શબ્દો કો ઉચિત ક્રમ મે કર વાક્ય ફિર લખીએ વિદ્યાર્થી મિત્રો અહીં જે વાક્ય આપેલું છે તેમાં શબ્દો આડાઅવળા છે તેને આપણે યોગ્ય ક્રમમાં મૂકી અને એક સાચું વાક્ય બનાવવાનું છે તો ચાલો જોઈએ પેલું વાક્ય બનશે ઇધર લાખાને ભી વ્યાપાર મેં ખૂબ રૂપિયા કમાયા બીજું વાક્ય મેં આપકી પૂરી રકમ સુદ સમેત એક સાલ મેં ચૂકા દુંગા ત્રીજું વાક્ય तुम इसे ही जमानत के रूप में दे दो चौथो वाक्य सेठ की खुशी का कोई पार नहीं था पांचवा वाक्य खुश होकर मैंने स्वयं इसे मुक्त किया है छठ वाक्य कुत्ता सेठ की धोती पकड़कर आगे खींचने लगा प्रश्न पांच तेनो विभाग नीचे दिए गए शब्दों का प्रयोग इकाई के जिस वाक्य में हुआ हो वह वाक्य लिखिए तो चलो जो सुंदर लाखा के पास एक सुंदर कुत्ता था विश्वास मेरी जबान पर विश्वास रखे और रुपये दे दीजिए सुद मैं आपकी पूरी रकम सुद समेत एक साल में ही चुका दूंगा पीछा कुत्ते ने चोरों का पीछा किया मुक्त कुत्ते की वफादारी पर वह मुक्त हो गया मुक्त खुश होकर मैंने स्वयं इसे मुक्त किया है प्रश्न छो अविभाग गलत पर्यायवाची शब्द के બોક્સ મેં સહિકા નિશાન કીધીએ જે ખોટું છે તેના ઉપર આપણે સાચાની નિશાની કરવાની છે વિગત તરંગ સદાચારી પંકજ ચોર શેઠ ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર છ તેનો બ વિભાગ કોષ્ટક મેધિયે ગયે સમાન અર્થવાલે મુહાવરેખા વર્ગીકરણ કીધીએ તો ચાલો જોઈએ નવ દો ગયારા હોના છુમંતર હોના चक्कर होना दुम दबाकर भागना काफूर होना हक्का बक्का रह जाना दंग रह जाना आँख फटना दातो तले उंगली दबाना कलेजा थक से हो जाना मुँह देखते रह जाना त्यार फूटी कोड़ी न होना काने कोडी न होना ने कफन की कोड़ी न होना त्यार फूट फूट कर रोना चार चार होना દાઢ મરકર રોના રસાતલ પહોંચના હિંચકી બંધના આઠ આઠ આંસુ રોના પ્રશ્ન નંબર છ તેનો ક કા અર્થ દે કર વાક્ય પ્રયોગ કીચીએ પેલું કોઈ ચારા ન હોના કોઈ ઉપાય ન હોના વાક્ય કર્જ લેને કે સિવાય ગુપ્તાજી કે લીએ ઓર કોઈ ચાર ચારા નહીં થા બીજું છે હૃદય હિલા દેના તેનો અર્થ થશે હૃદય કો દ્રવિત કર દેના વાક્ય

વાક્ય મેને સોચા ન થા કે મિત્ર હોને પર ભી લેગા છઠું છે ડાકા ડાલના તેનો અર્થ ચોરી કરના વાક્ય કલરાજ ચૌધરીજી કે ઘર ડાકા ડાલા ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર તેનો છે ઉદાહરણ કે અનુસાર રેખાંકિત શબ્દકા લિંગ પરિવર્તન કરકે વાક્ય ફિરસે લખીએ તો ચાલો જોઈએ જે લીટી કરેલા શબ્દો છે તેમનું લિંગ પરિવર્તન કરી અને વાક્ય ફરીથી લખવાનું છે લડકા लड़की लड़की बगीचे में खेल रही है कुत्ता कुतिया भोक रही है दोबी, कपड़े धो रही है घोड़ी घोड़ा दौड़ रहा है चाची चाचा चाचा बाजार जा रहे बंजारा बंजारिन नाच रही है प्रश्न सात नो ब विभाग कोष्टक से लिंग आधारित शब्दों की छोड़ मिलाइए और उदाहरण के अनुसार उनका वाक्य में प्रयोग कीजिए गधा गधी वाक्य गधे ने उसको लात मारी गधी ने उसको लात मारी बाग, बागीन। जंगल में आज मैंने बाघ देखा जंगल में आज मैंने बाघिन देखी चौधरी चौधराइन चौधरी गांव का मुखिया होता है चौधराइन चौधरी की पत्नी है मोर मोरनी मोर बारिश में नाचता है मोरनी बारिश में नाचती है राजा रानी राजा बहुत ही अच्छे हैं रानी बहुत अच्छी है स्वामी स्वामिनी स्वामी, स्वामी वहाँ बैठे हुए हैं स्वामिनी वहां बैठी हुई है प्रश्न आठ नौ अविभाग निम्नांकित वाक्यों में से व्यक्तिवाचक संज्ञा को पहचान कर रेखांकित कीजिए और उसका जातिवाचक संज्ञा युक्त वाक्य बनाइए नदी सबको पानी देती है पर्वत बहुत ऊंचा है लड़की गा रही है फूल सुंदर है पेड़ हरा भरा है प्रश्न आठ नौ ब विभाग उदाहरण के अनुसार जातिवाचक संज्ञा शब्दों के आधार पर दो दो व्यक्तिवाचक संज्ञा शब्द लिखिए तो चलो जो किताब तो रामायण महाभारत शहर राजकोट जूनागढ़ पहाड़ गिरनार हिमालय લડકી રાધિકા કિંજલ દેશ ભારત નેપાળ ફલ આમ કેલા મીઠાઈ લડ્ડુ હલવા અહીં મેં નામ લખ્યા છે એમાં તમે બીજા પણ છોકરીઓના દેશના ફળ મીઠાઈના નામ અલગ અલગ લખી શકો છો ત્યાર પછી પ્રશ્ન આઠનો ક વિભાગ ઉદાહરણ કે અનુસાર વ્યક્તિવાચક સંજ્ઞા શબ્દો કે આધાર પર જાતિવાચક સંજ્ઞા શબ્દ લખીએ

જાતિવાચક સંજ્ઞા રામુ વ્યક્તિવાચક સંજ્ઞા ત્યાર પછી પ્રશ્ન નંબર નવ તેનો અવિભાગ સહી વિકલ્પ ચુનકર બોક્સ મેં સહી કા નિશાન કીજે પેલું છે શબ્દ કા સહી ક્રમ હે તો સાચો ક્રમ કયો છે તો કે આ કનક કંચન ક્ષમા અને જ્ઞાન શબ્દ કા સહી ક્રમ હે બીજામાં સાચો ક્રમ છે ક્ષણ જંગલ ઝપટ ઝંડા शब्दकोश के क्रम में तीसरे स्थान पर होगा मिश्री, शब्दकोश के क्रम में दूसरे स्थान पर होगा नाराज प्रश्न नंबर नीचे दिए गए शब्दों के बाद तुरंत आने वाला शब्द और उसका अर्थ शब्द कोश में से ढूंढकर कोष्टक में लिखिए क्षमा तो त्या, तुरंत बाद में आने वाला शब्द क्षमा यानी शब्द का अर्थ क्षमा करने की क्रिया का क्रिया या भाव ज्ञानी ज्ञानेन्द्रिया अर्थ ज्ञान करवाने वाली इंद्रिया आंगन आंगनबाड़ी अर्थ बालवाड़ी त्राहीम त्रिश अर्थ तीसवा श्रमिक श्रमिक आवर्त अर्थ कर्मचारियों की उपस्थिति का बदलाव प्रश्न नंबर दस अपनी राय लिखिए पहला प्रश्न पशु पक्षियों को पिंजरे में बंद करना चाहिए या नहीं क्यों पशु पक्षियों को पिंजरे में बंद नहीं करना चाहिए क्योंकि उनकी भी जिंदगी उनको अपने तरीके से जीने देना चाहिए वो भी उदास होते हैं जब हम उन्हें कैद करते हैं और कैद होने के वजह से वह अपनी स्वतंत्रता खो बैठते हैं और हमें भी उनको छोड़ देना चाहिए ताकि वो अपनी जिंदगी अपने तरीके से बिता सके बीजो प्रश्न किसी भी जानवर को मारना सताना जख्मी कर देना उचित है या अनुचित तर्क संगत अपनी राय दीजिए किसी भी जानवर को मारना सताना जख्मी कर देना उचित नहीं है जानवरों को भी जान होती है उनको मारना नहीं चाहिए इंसान अपने स्वार्थ के लिए जानवरों को हानि पहुंचाता है उनको मारने से उनको भी दर्द होता है उन्हें हानि करना कानूनी गुना है इस वजह से मेरे अनुसार जानवरों को मारना सताना जख्मी कर देना अनुचित है प्रश्न प्रश्न: नंबर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। पहला आपने कभी किसी पशु की रक्षा के लिए प्रार्थना की है यदि हाँ तो उस घटना को लिखिए हाँ एक बार हमारे घर के सामने मकान बनाने के लिए एक गड्ढा खोदा था रात के समय उस गड्ढे में एक गाय गिर गई गाय ने सुबह तक बहुत कोशिश की पर वह बाहर न निकल सकी बहुत बारिश शुरू हो गई और गड्ढा पानी से भरने लगा तब वक्त उस वक्त मैंने गाय को बचाने के लिए बचाने के लिए की गई मेरी प्रार्थना सफल हुई और गाय बच गई बीजों प्रश्न पशु पक्षियों की असाधारण दोस्ती की सच्ची घटनाओं को पढ़कर अपने मन में आने वाले विचारों को लिखिए मैंने झुम्मो भिस्ती और सिंह की मित्रता नाम के मनुष्य और प्राणी के प्रेम की सच्ची घटनाएं पढ़ी है मनुष्य अगर प्राणी को सच्चे दिल से चाहे तो प्राणी भी मनुष्य के प्रति प्रेम और वफादारी निभाने में पीछे नहीं रहते पशुओं में भी प्रेम वफादारी करुणा क्रोध जैसे गुण होते हैं। ત્યાર પછી 3જો પ્રશ્ન. શું એવી કોઈ ઘટના આપકે સાથ હુઈ હૈ જિસસે આપકે મન મેં પ્રાયશ્ચિત કા ભાવ જગહ હો? અગર હા તો ઉસકે બારે મેં લિખિયે. હા, એક બાર મકર સંક્રાંતિ કે પર્વ પર મેં પતંગ ઉડા રહા થા, તભી એક કબૂતર આયા ઓર મેરી પતંગ સે ટકરાયા ઓર નીચે ગિર ગયા. પ્રાયશ્ચિત કાુભવિત્રો અહીંયા આપણે ધોરણ સાત વિષય છે હિન્દી તેમાં સ્વ અધ્યન પોજો તેમનું સંપૂર્ણ સોલ્યુશન પૂરું કરીએ છીએ આગળના પાઠ સંપૂર્ણ સોલ્યુશન મેળવવા માટે મારી ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરો વિદ્યાર્થી મિત્રો ફરી મળીશું પાર્ટ ચોથાની અંદર ત્યાં સુધી આવજો